पैर उठा भी नहीं पा रही हैं आप? कौन सा नहीं उठ रहा? बाएं। ठीक, देखिए इसको लेटना पूरा तापा दीजिएगा तो फिर पाएंगे बहुत बड़े अच्छे से सही है। हेलो फ्रेंड्स, ये मैडम अभी हमारे पास में आई हुई हैं और वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा इनको प्रॉब्लम है, चलने में भी प्रॉब्लम है। वॉकर से लेकर के आए हैं इनको और 3-4 लोग सपोर्ट लेकर के आए हैं। काफ़ी दूर से आए हुए हैं, गोंडा से यहाँ पे आ रहे हैं। इनके कज़न इनको दिल्ली से आए थे, उन्होंने रिकमेंड किया है। और इनको अगर हम MRI देखें तो ये MRI है। MRI में इनके ऑलरेडी C3 C4 के बीच में डिस्बल्ज है, C5 C6 के बीच में डिस्बल्ज है और L5 S1 के बीच में हर्निएशन है और नर्व कंप्रेशन है। एक पैर में इनके लेफ्ट साइड में आ रहा है कंप्रेशन। ये MRI है इनकी और मेडिसिन वगैरह लेकर के आए हैं। काफ़ी टाइम से मेडिसिन ले रहे हैं, डॉक्टर का हम नाम नहीं लेंगे। और फिजियोथेरेपी भी करा रहे थे, अभी हमारे पास में आए हैं। टुडे वी विल गो फॉर द कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट। बैक पेन में बहुत तरीके के केसेस हैं, सबके अलग अलग रहते हैं, लेकिन हम जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल करते हैं, कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करते हैं, वो डिपेंड करता है कि केस कैसा है और उस पर रिजल्ट किस तरीके से आता है। आपको क्या प्रॉब्लम होगी तो थोड़ा बताएंगे आप? अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। ऐसे शुरू बताइए। अचानक से होता है ऐसा कुछ नहीं। ठीक है, पेट के बल लीजिए, पेट के बल। वाला पैर मोड़िए, ये वाला पैर को इधर रखो। हाँ, रिलैक्स रखना है आपको, कुछ नहीं करना है। रिलैक्स रखिए। हाँ, लंबी सांस छोड़िए, ढीला छोड़िए, बस ढीला छोड़िए, बस ढीला छोड़िए। बस मैडम हो गया। पता भी नहीं चले, हो भी गया, हो भी गया, हो भी गया। पैर ढीला छोड़िए, ये शॉर्टनिंग हो रखी है, ढीला छोड़िए, रिलैक्स, लंबी सांस, ढीला छोड़िए, वही जो फूट रहे हैं फूट रहे हैं, बस बस बराबर हो गया। देखो बिना मतलब जी लिए रहे हो, आ गए ना। हम लोग वैसे पागल थोड़ी हैं। चलिए, चलो वॉकर के बिना ही चल रहे हैं। हाथ पकड़िए मेरा, चलिए, शाबाश, वेरी गुड, वेरी गुड। सिंगल सेशन, विदाउट मेडिसिन, विदाउट इंजेक्शन, विदाउट स्ट्राइक। चलो वैसे चलो चलो हम पकड़े, घबराइए, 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 घबराइए। पूरा पैर आपका उठने लगा, वेरी गुड, वेरी गुड। पैर उठने लगा, देखो आयुष इधर लेते हैं आप। खड़ा होइए। कैसा लग रहा है जरा बताइए। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा फील हो रहा है। जोर से बोलिए। बहुत अच्छा फील बहुत हो रहा अच्छा। है। अभी तक जो मेडिसिन वगैरह में इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ, अभी कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा चलने में ठीक लग रहा है? चल पा रहे हैं आप? चल के दिखाइए, चल के दिखाइए। वेरी गुड, वेरी गुड, चलिए, शाबाश।